कार्ड है एनवीडिया का 2 GB का पुराना कार्ड है इसकी। ये एनवीडिया की आईसी और ये वी रैम जो है ना ये वीक हुई है, इसको भी हीट करते हैं। इसके बैक साइड पे भी रैम लगी हुई है। ये ऑन किया, लगाते हैं, हीट तो हो रहा है, देखते हैं डिस्प्ले आ जाए तो। ओके ऑफ हो गया, इसको दोबारा ऑन करते हैं। तो ये बाकी चल गया, अभी इसको फिर बाकी पैक करके लगा के देखते हैं।